अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आजकल सर्दियों की आमद है। मौसम की तब्दीली की वजह से छोटे बड़े बच्चे सब नज़ला ज़ुकाम खांसी का शिकार हैं। आज मैं आपसे ऐसी रेसिपी शेयर करूंगी, अगर आपने इसे एक दफ़ा बना लिया तो पूरी सर्दियां आपकी आसानी से गुजरेंगी। इसके डेली इस्तेमाल से आप डॉक्टर के पास जाने से बच जाएंगे। तो देर किस बात की है, रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है 1 अदद फ्राई पैन। इसमें हम डालेंगे 2 टेबलस्पून सौंफ। सौंफ विटामिन ए और सी से भरपूर होती है। इसमें हम डालेंगे 1 टेबलस्पून साबुत काली मिर्चें, ये हमारे नज़ला ज़ुकाम को ख़त्म करती है। इसमें हम डालेंगे 2 टेबलस्पून हरी इलायची। हरी इलायची हमारे हाजमे को दुरुस्त करती है। इसमें हम डालेंगे 2 टेबलस्पून दालचीनी के टुकड़े, ये हमारे नज़ला ज़ुकाम और पुरानी खांसी को जड़ से ख़त्म करती है। इसमें हम डालेंगे 1 टीस्पून लौंग, ये भी नज़ला ज़ुकाम और खांसी से होने वाले बुखार को ख़त्म करता है। यहाँ पर मैंने ली है 3 अदद बड़ी इलायची। इसके हम बीज ऐड करेंगे, जो छिलके हैं ये ऐड नहीं करेंगे। ये हमारे वज़न को कम करती है और नज़ला ज़ुकाम खांसी को भी ख़त्म करती है। अब इन सब चीज़ों को हम हल्की आंच पर अच्छी सी खुशबू आने तक ड्राई रोस्ट कर लेंगे। आप इस स्पेशल पाउडर को अभी से ही बनाकर स्टोर करें और आपकी सर्दियां पूरी इजीली गुजरेंगी। यहाँ पर मैंने ड्राई रोस्ट कर लिया है, इसकी बहुत ही ज़्यादा अच्छी सी खुशबू आ रही है। अब इसे हम ठंडा कर लेंगे। इसे ठंडा करने के बाद इसे हम मिक्सी के जार में ऐड कर देंगे और इसका हम फाइन पाउडर तैयार कर लेंगे। यहाँ पर मैंने इसका फाइन पाउडर बना लिया है। अब इसे हम एक बाउल में ऐड कर देंगे। इसमें हम ऐड करेंगे 2 टेबलस्पून अदरक का पाउडर, ठीक है। ये भी हमारे नज़ला ज़ुकाम खांसी को ख़त्म करता है। यहाँ पर मैंने लिया है 1 पीस गुड़ का। गुड़ भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अब इसका भी हम पाउडर बना लेंगे और इसे भी ऐड कर देंगे। यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगी, गुड़ के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, तो इसमें गुड़ ही जाना ज़्यादा बेहतर है। आप चाहें तो वैसे मिश्री भी ऐड कर सकते हैं, अगर आपके पास गुड़ अवेलेबल ना हो तो, ठीक है। अब इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मैंने इन सब चीज़ों को मिक्स कर लिया है। यहाँ पर मैंने लिया 1 अदद बॉटल। इसमें हम ये पाउडर ऐड कर देंगे। बॉटल आपने ड्राई ही लेनी है, ठीक है। इससे बिल्कुल भी नमी नहीं होनी चाहिए। इसे आप चाहें तो किचन में भी रख सकते हैं या फ्रिज में भी। अब इसका मैं आपको यूज़ सिखाती हूँ। यहाँ पर मैंने लिया है पानी 1 कप। अब पानी को हम बॉईल कर लेंगे। इसमें हम डालेंगे 1 टेबलस्पून चाय की पत्ती, इसे भी हम बॉईल कर लेंगे। इसे बॉईल करने के बाद इसमें हम डालेंगे 1 कप दूध। अब इसे तकरीबन हम 2 से 3 मिनट के लिए पका लेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। यहाँ पर मैंने इसे कुक कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे 1 टीस्पून ये स्पेशल पाउडर, ठीक है। अब इसे भी तकरीबन हम 1 से 2 मिनट के लिए पका लेंगे। मैंने इसमें चीनी ऐड नहीं करी, आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर हमारी चाय बनकर रेडी हो चुकी है। अब इसे हम छन्नी से छान लेंगे। आप इस पाउडर को बनाकर अभी से ही महफूज करें और मुझे अपना फीडबैक लाजमी दें। आप सब अपना ढेर सारा ध्यान रखिएगा, मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।